एक को सदन के का का। ये सदन के का खाली एक ही जीवन थी चार पाँच दिन पहले कुछ लोग सदन में आए सदन के सदस्य नहीं थे तो कैसे आए किसका खास उनको मिला इस पर सरकार के तरफ से कुछ बयान स्टेटमेंट थी सदन का वो अधिकार था उसके हमने मांगा वो देने की तैयारी नहीं थी तो स्टेटमेंट इंसिस किया तो कीमत कि यही मिली कि सदन के लोगों को जो स्टेशन मारते थे जो मंत्री ने सदन में आतंकवाद करने की आवश्यकता कहते थे इन सभी लोगों को निकाल दिया इनके खिलाफ शक्ति का कदम है, ये बात आज तक इस सदन में कभी हुई नहीं मुझे चाहे विधानसभा हो या पार्लियामेंट हो वहाँ ज्वाइन होने के बाद

उसी तरह उसे करना चाहते हैं तो कर सकते हैं पूरे तो देश की जनता के सब देखती है और इसकी जबरदस्त कीमत देश की जनता उसी समय पर वसूल करेगी इसका मुझे पूरा विश्वास खबर साहब कल्याण बैनर्जी की जो मिमिक्री थी वो सही था या गलत था राहुल गांधी का वीडियो बनाना सीधी बात है वो सदन में ठीक है सदन के बाहर कुछ हुआ किसने अभी यहाँ मैंने कुछ किया तो किसी जिम्मेदारी मिले या मेरे साथी या कि के आएगी और सदन के बाहर किसी ने कुछ किया इस पर भेस हो सकता है क्योंकि वो काम सदन का नहीं था सदन के बाहर था और इसलिए यहाँ तक ले जाना कि समझो कुछ तो ने ने ये कहना मैं था हूँ मैं किसान हूँ किसानों का मुझे लगता है कि हम हमारे काम के हमारे इज्जत करते हैं हम कभी ले तो अब ये डेडलॉक खत्म कैसे होगा विपक्ष सड़कों पर है सरकार प्रदर्शन करी है खत्म होगा कैसे डेडलॉक जिन्होंने बाहर निकलने का काम किया उन्होंने सोचना चाहिए एक सौ पचास लोगों को बाहर निकाला एक अच्छी बात है दादाजी चाहिए जहाँ में दादा की योजना सरकार चलती नहीं, तो यहाँ दादा करने की फसल भी नहीं सर से, से तो तो लगातार बिल्स पास हो रहे हैं, उसको हम क्या कहना चाहिए क्योंकि इतनी भारी संख्या में ओपोजिशन के एमपीस को सस्पेंड कर दिया और उसके बाद पास हो गए आईपीसी से जुड़े हुए। है ये जिससे कानून सदन के सामने जब आता है और अपोजिशन की बात रखने का मौका नहीं देंगे इस तरह से आप कानून फास्ट करेंगे तो आप कर सकते हैं मगर तो ये बात उचित नहीं है कि फाइनसी डेमोक्रेटिटी

सर आता पर्याय काय बहिष्कार की राजीनामे सामूहिक राजीनामे की बहिष्कार राजकारणातील प्रत्येक अचूक बातमीचे सर्वात आधी अपडेट्स मिळवण्यासाठी सरकारनामाच्या सर्व सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्मला लाईक फॉलो आणि सबस्क्राईब करा तसंच सर्व नोटिफिकेशन साठी बेल आयकॉन प्रेस करायला विसरू नका